देखा भाई, मुझे लगता था ये डोरेमोन नोबिता को धोखा दे रहा है। ये सुजुका को सेट करना चाहता है। मेरे को भी लगता है यार दोस्त। ठीक है भैया, मैं चलता है। इनकी लव स्टोरी मैंने बहुत देख लिया यार। रुक जाओ भाई। अरे क्या हुआ? भाई तो भी घर मत जा। मैंने सुना चीखने के बाद कहीं पे भी कुछ काम करने जाते हैं वो उल्टे होने लग जाते हैं, इसलिए तो भी घर मत जा। अरे ऐसा कुछ ना होता, चल तू जैसे बात होगी तो। अरे मान जा। अरे मैं ना मानता। मैं उधार कब देगा बे? अरे आशीष की बात सही तो नहीं निकली यार, ये ऐसे बुरा जो अरे मैं कल तक चुका दूंगा, पक्का पक्का। अभी छोड़ दो यार। अरे भैया, अरे भैया। हाँ हेलो, क्या हुआ? अबे तेरी आवाज क्या हुआ? मैं कह रहा था ना तो अभी मत जा घर पे। अभी भी मौका भाई, तू वापस आ जा। अरे भाई कुछ नहीं हुआ, तू टेंशन मत ले। हेलो। हेलो भाई, तेरी आवाज को क्या हुआ? अरे भाई कुछ नहीं हुआ यार। अरे भाई मैं कह रहा था ना, अभी भी टाइम है, तेरे पास आ जा। अरे मर थोड़ी गया हूँ यार, जी रहा हूँ यार। हट यार, तू परेशान करता रहता है। अच्छी